आज की वीडियो में हम बताएंगे कि जो कूलर का एग्जॉस्ट मोटर होता है वो अगर जाम हो जाए तो उसको कैसे घर पे सही करना है। आप देख सकते हैं हमारे पास एक 18 इंच का कूलर का मोटर है जो कि एग्जॉस्ट है। एग्जॉस्ट में हमेशा क्या होता है कि यहाँ पे दोनों तरफ यहाँ पे एक बैरिंग लगा होता है। तो वो उसमें क्या होता है कि पानी जाने की वजह से वो मोटर बिल्कुल जाम हो जाता है। आप देख सकते हैं ये वाला जो मोटर है ये बिल्कुल जाम हो गया है और वो बहुत ही ताकत लगाने पर थोड़ा सा घूम रहा है जिस वजह से मोटर चल नहीं रहा है। तो इसका कनेक्शन वगैरह जो भी है हमने पहले ही खोल लिया है और सबसे पहले इस मोटर को सही करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम है और किस वजह से ये खराब हुआ था। तो सबसे पहले क्या करना है इसमें कि जैसे कि मैंने अभी आपको बताया कि ऊपर और नीचे दो बैरिंग होते हैं। एक बैरिंग यहाँ होता है और एक बैरिंग ये बैक साइड में होता है। दो बैरिंग होता है, इन दोनों बैरिंग को हम चेक करेंगे क्योंकि इसी वजह से जो है वो मोटर बिल्कुल जाम हो जाता है। और जाम हो जाता है तो चलता नहीं है। और अगर मोटर जाम हो और उसी पे कुछ दिन चला दिया जाए तो इसका वाइंडिंग भी खराब हो जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। और अभी हम क्या करेंगे कि एक एक करके इसका बैरिंग चेक करेंगे और उसके बाद इस मोटर को सही करेंगे। सबसे पहले हम ऊपर का देख सकते हैं कि बैरिंग के ऊपर एक कैप लगा होता है सपोर्ट के लिए, ताकि कूलर में जो पानी वाला मोटर लगा रहता है उस पे उसका वाटर लीकेज होने के बाद इस पे पानी ना जाए। तो देख सकते हैं ऊपर जो बैरिंग है हमारा ये यहाँ पे लगा हुआ है और ध्यान से देखें तो ये इसका नंबर है 6202। इसमें 6202 का बैरिंग लगा हुआ है और इस बैरिंग को हम ऐसे खोल के देखेंगे कि ये वाला बैरिंग इसका खराब है या नहीं है। इसको हम निकाल लेते हैं एक बार। हमने एक बैरिंग का कैप खोल लिया है और देख रहे हैं कि हमारा जो ऊपर वाला ये बैरिंग है, ऊपर वाला बैरिंग तो ठीक ठीक है ये। और तो इसको खोलने की जरूरत नहीं है, ऐसे ही जो है एक एक करके आप भी चेक कर सकते हैं। अब ये हम देखते हैं इसका जो बैक वाला जो बैरिंग है ये वाला, इसमें क्या दिक्कत है। इसमें भी कैप लगा हुआ है, कैप को बाहर करेंगे हम और बिल्कुल बहुत ही आसान तरीके से बताऊंगा कि इसको कैसे सही किया जा सकता है। क्योंकि जो कूलर का मोटर होता है अक्सर देखा जाता है कि कुछ दिन बाद कट कट की एक आवाज़ आने लगता है और कुछ दिन बाद बिल्कुल जाम हो जाता है जिसकी वजह से मोटर चलता नहीं है। और अगर उसे उसे समय पे ना दिखाया जाए तो मोटर का जो ये वाइंडिंग है ये वाइंडिंग खराब हो जाता है। उसके बाद क्या होता है कि कस्टमर का जो खर्च है वो काफ़ी बढ़ जाता है, इसलिए समय पे इसको चेक करा लेना चाहिए। तो इस वाले बेरिंग का एक बार कवर हटा के देखते हैं हम। अभी हमने क्या किया कि इसका जो पीछे का जो बेरिंग है इसका हमने कवर खोला तो आप देख सकते हैं कि इसमें कितना जंग लगा हुआ है। और ये वाला जो बेरिंग है ये बिल्कुल खराब हो गया है जिसकी वजह से मोटर जो है वो घूम नहीं रहा है। और जो भी 18 इंच का जो मोटर है उसमें देखा जाता है कि बैक वाला जो बेरिंग है ये ज़्यादा खराब होता है। तो अभी हम क्या करेंगे कि इस मोटर को पूरा खोलेंगे और दोनों बेरिंग को एक बार चेक करेंगे कि आगे वाला तो जहाँ तक है सही है लेकिन बैक वाला बिल्कुल खराब है। तो अभी हम देखेंगे कि इसको खोल कर फिर इसको चेक करते हैं कि आखिर इसमें नुकसान जो है वो कितना हुआ है। उसके बाद हम इसको सही करेंगे और जो है एक एक आपको हर एक जानकारी अभी बताएंगे इसी वीडियो में। तो वीडियो में बने रहिए। और ये वाला जो नट है वो बिल्कुल जाम हो गया था तो दो क्लास से पकड़ने के बाद ये खुला है। और इसमें जो है इसका जो नट बोल्ट है ये स्लिप हो गया इसलिए इसमें दो नट लगा रखा था जिसने भी इसको सही किया था। तो सबसे पहले इसको खोलने के बाद ही पता लगेगा कि क्या दिक्कत है। और देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं घूम रहा है ये। इसको अगर घुमाया जाए तो काफ़ी ताकत लगाने पे थोड़ा सा ये घूम रहा है। तो इसको अभी हम देखेंगे और इसको सबसे पहले खोल लेते हैं क्योंकि खोलने के बाद इसमें जो एक्चुअल प्रॉब्लम है उसका पता लगेगा। खोलने के लिए हम क्या करेंगे कि इसमें जो है इसका जो बैक वाला बैरिंग है इस पर हम ऐसे चोट मारेंगे। दिखा दो देखा। उसके बाद क्या करेंगे ये जो है काफ़ी जंग लग गया है तो इसको ऐसे ही खोला खोला जाएगा।
एक बार इसमें देखिए मोटर का जो हमने वो पूरे ढक्कन को खोल लिया है और अब देखते हैं कि इसमें से कौन सा बैरिंग जो है वो खराब है। अब देखिए जो नीचे वाला बैरिंग है ये तो बिल्कुल ही नहीं घूम रहा है। एक बार इसको पहले बाहर निकाल लेते हैं, उसके बाद देखते हैं इसे। अभी हमने कवर को बाहर निकाल लिया और देखिए जो ऊपर वाला बैरिंग है ये बिल्कुल फ्री घूम रहा है। ऊपर वाला बैरिंग ठीक है। इसमें हुआ क्या, जो नीचे वाला बैरिंग है ना, ये देखिए बिल्कुल ही नहीं घूम रहा है ये। तो हमारा ये वाला बैरिंग खराब हो गया है, तो इसको हम चेंज करेंगे। उसके बाद जो है वो मोटर बिल्कुल फ्री घूमेगा। मैं आपको चेक कराऊंगा इसी वीडियो में, कंप्लीट तो बने रहिए। तो बैरिंग को निकालने के लिए क्या करेंगे, हमारे पास एक ऐसा टूल आता है बैरिंग बैरिंग निकालने के लिए। उसको हम ऐसे फंसाने के बाद इस बैरिंग को आराम से निकाल लेंगे। अगर आपके पास ये वाला टूल नहीं है तब भी कोई बात नहीं है, इसका एक और जुगाड़ आता है, वो मैं आपको बता दूंगा कि वो कैसे निकाला जाएगा। क्योंकि अक्सर घर पे अगर कोई भी सही करता है तो उनके पास प्रॉपर टूल नहीं होता है। इसको हम ऐसे घुमाएंगे और ये निकल जाएगा ये। इसकी सहायता से हम क्या करेंगे, बैरिंग को ऐसे आराम से निकाल लेंगे। और निकालने के बाद देखिए बैरिंग की हालत देखिए, पहले इसमें कितना जंग लग गया है। और ये हुआ जो कूलर का जो पानी वाला पंप होता है, उससे क्या होता है कि कई बार जो है पानी मोटर के ऊपर गिरता है। मोटर के ऊपर गिरने की वजह से बैरिंग में भी जाता है, जिस वजह से बैरिंग को ये पूरा जाम कर देता है। देखिए हल्का सा भी नहीं घूम रहा है, तो मोटर को कहाँ घूमने देगा ये। तो अभी हम इस बैरिंग को चेंज करेंगे। देखिए इस बैरिंग का नंबर इस पे देख लीजिए क्या लिखा हुआ है। बैरिंग का नंबर है 6202। इसमें थोड़ा साफ दिख नहीं रहा है, लेकिन इसका नंबर है 6202। तो और सभी का बैरिंगों का साइज अलग अलग होता है, नंबर भी अलग अलग होता है। तो आपके मोटर में से जो भी बैरिंग निकले सेम उसी नंबर का बैरिंग आपको ले ला के लगा लेना है। अब देखिए हमारे पास एक ये नया बैरिंग है और इसका नंबर एक बार जूम करके दिखा देते हैं। देखिए 6202 है इसका नंबर, जेड। और ये चैंपियन का है और काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है ये। तो इसको भी हम लगाएंगे इसमें और उसके बाद जो है इसको फिट कर देंगे। इसको लगाने का भी बहुत ही आसान तरीका है। उसमें करना क्या होगा कि इसको ऊपर ऐसे रख के और इसके ऊपर में हम थोड़ा हथौड़े से मारेंगे। लेकिन उसको लगाने से पहले इसका ये जो किनारा है ना, ये इसको थोड़ा रेग मार से साफ करना पड़ेगा। क्योंकि इस पे अभी हमने हथौड़े से निकाला था तो हल्का सा पंच हुआ है ये रेग मार के। इससे हम क्या करेंगे, इसके जो किनारा है ना, इसको हल्का हल्का इसको हम साफ करेंगे। उसके बाद जो है इसमें बैरिंग को हम रीइंस्टॉल करेंगे नया। तो अगर आपके घर में कूलर लगा हुआ है और वो कुछ टाइम बाद हल्का सा भी अगर आवाज़ करता है ना, तो उसको आपको खुद एक बार चेक करना है या फिर किसी भी नियर बाय इलेक्ट्रिशियन को बुला के चेक कराना है। क्योंकि अगर उस समय छोटी मोटी दिक्कत होगी तो उसी समय सही हो जाएगी, नहीं तो बाद में फिर ऐसी दिक्कत समस्या आती है जिसकी वजह से जो है इसमें पैसा भी काफ़ी लग जाता है, उसके बाद ये सही हो जाता है। तो अभी हम क्या करेंगे, इसमें अब नया बैरिंग लगाएंगे। नया बैरिंग लगाने का भी एक तरीका होता है। देखिए पुराना बैरिंग को ऐसे रख के और इसके ऊपर हम ऐसे चोट मारेंगे हथौड़ी से। तो आप देख सकते हैं कि इसमें का जो है ये वाला बैरिंग हमने चेंज कर दिया है, नया लगा दिया है। क्योंकि ये वाला बैरिंग पूरा जाम था, जिस वजह से जो है वो मोटर ये घूम नहीं रहा था। आप देख सकते हैं जो अभी हमने बैरिंग लगाया है, ये देखिए कि कितना फ्री घूम रहा है। और फ्री घूम रहा है, आप कोई दिक्कत नहीं है इसमें। और जो ऊपर वाला बैरिंग है ये भी आपको ऐसे चेक कर लेना है। क्योंकि मोटर जो है ये बैरिंग की वजह से जाम होता है और इसी की वजह से बढ़िया चलता है। तो सबसे पहले इस पे ध्यान रखना है। और ये ऐसे फिट करने के बाद इसको हम वापस से मोटर में लगा देंगे और इसको अच्छे से फिट कर देंगे। ये इसको लगाने के बाद थोड़ा ऊपर से बिठा लेना है। उसके बाद हम बैक वाला कवर भी उठाएंगे इसका।
ये आगे की तरफ बेरिंग चला गया। उसके बाद क्या करना है कि इसका जो वायर है, वायर को एक बार ध्यान से देख लेना। देखिए वायर यहाँ पे हल्का सा कटा हुआ है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कहीं भी वायर जो है इसमें कटा हुआ ना हो। और क्योंकि इसके वजह से बॉडी में कई बार कूलर में करंट आ जाता है, जिसकी वजह से कई बार करंट इससे लग भी सकता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। और देखिए इसमें नुकसान क्या हुआ है, जब इसका बैरिंग खराब था तो कस्टमर ने इसको करीब अगर 15 दिन भी चला लिया होगा तब भी इसमें दिक्कत आना शुरू हो गया है। देखिए वाइंडिंग तो इसका बच गया है, लेकिन इसका जो लीड है, ये मेन वाला लीड है, इसका वायर देखिए, वायर बिल्कुल हार्ड हो गया है। अगर इसको हम हल्का सा भी मोड़े ना तो ये टूट जाएगा, मुड़ेगा नहीं। देखिए ये बिल्कुल हार्ड हो गया है ये। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है कि मोटर में कोई भी दिक्कत आए तो उसको तुरंत चेक करवाना है, क्योंकि बाद में फिर वही समस्या ज़्यादा हो जाती है। इसका वाइंडिंग तो बच गया है, इसमें यही है कि वाइंडिंग इसका बच गया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसका कवर को है इसको लगा के और इसको एक बार ऑन करके देखेंगे हम। और दोस्तों इसमें एक चीज़ मैं आपको और बताऊंगा कि ये जो है मोटर 18 इंच का है। 18 इंच के मोटर में को कैसे पहचाने, अगर कोई भी मोटर आपके सामने रख दिया जाए तो कैसे आप पहचान सकते हैं कि ये मोटर कितने इंच का है और कितना एचपी इसका कैपेसिटी है। इसको पहले हम बैठा लेते हैं, उसके बाद इसको वापस इसको, इसमें क्या करना है, धीरे धीरे आपको ऐसे चोट मारना है ताकि ये आराम से बैठ जाए। पेच को पेच लगा दिया है, और दूसरा पेच जो है वो स्लिप था, इसको अभी हम चेंज कर देंगे। अभी मेरे पास अभी है नहीं, इसको अभी चेंज करेंगे हम। उसके बाद देखिए जैसे अभी हमने मोटर को फिट कर लिया, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। देखिए ये वाला जो गैप है इसको पूरा बिठाना है। देखिए एक तरफ से बैठा हुआ है और एक तरफ से ये उठा हुआ है। और दूसरा, इसको फिट करने से पहले इसको घुमा के देखना है। देखिए बिल्कुल फ्री घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब इसको हम अच्छे से पैक कर सकते हैं। तो उसके बाद हम क्या करेंगे कि इसका जो नट है, ये वाला तो नट इसका स्लिप है, तो ये नट अभी हम चेंज करेंगे। उसके बाद इसको दोबारा से पैक कर जो है इसको रीइंस्टॉल कर देंगे हम। एक बार देखते हैं। यहाँ पे हमने 2 नट लगा दिए, तो ये वाला जो है नट बोल्ट जो है वो कामयाब हो गया। उसके बाद एक बार और हम इसको फ्री कर लेंगे। हो गया, मोटर बिल्कुल फ्री हो गया। या और एक बार और नट बोल्ट को अच्छे से टाइट करके और इसका कनेक्शन करेंगे। देखिए अभी जो है इसका बेरिंग चेंज हो गया, और अब ऊपर और नीचे के दोनों कैप लगा लेंगे हम। ये ऊपर का कैप है, ये ऐसे लगा हुआ था, जैसा था इसको एडिटिव वैसे ही लगाना है। और बेरिंग को चेंज करना बहुत ही आसान है। आपने अभी इस वीडियो में पूरा अगर पूरा देख लिया होगा, ज़्यादा कुछ इसमें मेहनत है नहीं। और इसको हम अच्छे से बंद कर देंगे। उसके बाद इसका कनेक्शन भी मैं आपको बताऊंगा कि इसका कनेक्शन किस तरह से करना है। 3 तार वाला, अगर मोटर के अंदर 3 तार हो उसका भी कनेक्शन मैं बता दूंगा, और अगर 4 तार हो तो उसका भी मैं कनेक्शन आपको बताऊंगा कि कैसे करना है। इसको अच्छे से ऐसे पैक कर देना है। और देखिए ऊपर का हो गया, और ऐसे ही जो है नीचे भी एक कवर लगा हुआ था, तो यहाँ भी हम कवर इसको लगाएंगे। इसके बाद हम इसका कनेक्शन समझेंगे कि इसका कनेक्शन किस तरह से होगा। तो अभी आप देख सकते हैं कि पूरा मोटर जो है उसको पूरा दोबारा से रीइंस्टॉल कर दिया गया है। इसका एक बेरिंग खराब था जिसकी वजह से मोटर घूम नहीं रहा था, और अभी जो है मोटर बिल्कुल फ्री घूम रहा है। अब हम इसको एक बार कनेक्शन समझते हैं, उसके बाद में इसको अभी इसको हम चला के भी देखेंगे। देखिए ये जो मोटर है 18 इंच का एग्जॉस्ट, इसको एग्जॉस्ट मोटर बोलते हैं। इसमें 4 तार है। देखिए आपको अगर ध्यान से दिखाऊं तो ऐसे, हाँ ऐसे दिख जाएगा। इसमें 4 तार है, 2 रेड कलर का है और 2 ब्लैक कलर का है।
तो इसमें आपको करना क्या है, देखिए एक रेड और एक ब्लैक को आपस में जोड़ लेना है, क्योंकि इसमें दो वायर होती है, दो वाइंडिंग होता है, एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का। तो उसमें से तो रनिंग में से दो वायर निकलता है और स्टार्टिंग में से दो वायर निकलता है। तो एक एक रनिंग का हो गया इसमें और एक स्टार्टिंग का हो गया, दोनों को हमने आपस में जोड़ लिया तो ये बन गया हमारा कॉमन। इसमें हमारा कॉमन लग जाएगा और बाकी का ये जो दो वायर बचा है इसमें लग जाएगा कैपेसिटर का वायर। तो ये इसका कैपेसिटर का वायर है, इसको हम लगाते हैं और इसके बाद इसको हम चला के देखेंगे। अगर कनेक्शन करते समय अगर मोटर अगर उल्टा घूमे, अगर हवा इसका उल्टा हो, उसका भी मैं कनेक्शन अभी आपको बताऊंगा इसको चलाने के बाद। तो अभी हमने इसका कनेक्शन कर लिया है, देख सकते हैं आप बिल्कुल। उसके बाद इसके वायर को जोड़ देते हैं। देखिए अभी हमने इसको कॉमन बनाया था, एक एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का वायर लेके इसको हमने कॉमन बना के इसमें हम कर देंगे रेड वाले वायर का कनेक्शन, और दूसरे वायर को कर देंगे हम स्टार्टिंग में, नहीं रनिंग में। और उसके बाद हम इसको अच्छे से टेपिंग कर देंगे। इसके बाद देखते हैं, हम इसको चला के देखते हैं, क्योंकि पहले तो बिल्कुल ही जाम था, क्योंकि कस्टमर का कहना था कि शुरुआत में ये कुछ दिन आवाज़ किया था, जैसे गट गट का आवाज़ आता है वैसा। उसके बाद जो है ये बिल्कुल ही चलना बंद हो गया और बिल्कुल जाम हो गया ये। अभी हमने इसमें टेप वगैरह लगा लिया है और अब हम इसको चला के देखते हैं। ये हमारा पावर सप्लाई है, पावर का बोर्ड है, इसमें इसके वायर को लगाते हैं और फिर देखते हैं कि इसका जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ या नहीं। देखिए ये हमारा जो पावर सप्लाई है जो है, अभी इसमें पावर सप्लाई नहीं आ रहा था, तो अभी हमने चेक करके दोबारा से इसमें सप्लाई दिया है और देख सकते हैं जो मोटर है ये चल नहीं रहा है, मोटर जो है नहीं चल रहा है। तो सप्लाई तो आ रहा है, अब देखते हैं कि मोटर में क्या दिक्कत है, क्यों नहीं चल रहा है। क्योंकि पहला तो जो हमारा काम था मोटर को फ्री करना है, मोटर फ्री हो गया है। अब देखते हैं इसके वाइंडिंग में क्या दिक्कत है, वाइंडिंग में, क्योंकि कस्टमर का तो कहना था कि वाइंडिंग सही है। और अब देखते हैं इसका, अब इसी के से मैं आपको एक चीज़ और बताऊंगा कि अगर मोटर का वाइंडिंग खराब हो तो उसको कैसे चेक करना है। अगर बिल्कुल वाइंडिंग खराब होगा तो भी आप चेक कर पाएंगे उसे और खुद से पता लगा पाएंगे कि मोटर सही है या खराब। तो सबसे पहले तो मोटर का जो सारा वायर है उसको हमने अलग कर लिया है और चारों वायर को हम एक बार अलग कर लेते हैं, चारों वायर को। अब देखिए इसको मोटर को चेक कैसे किया जाता है। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि हमने एक सीरीज बना रखा है ये, और सीरीज को इसमें लगा लेंगे और ये हमारा बन गया सीरीज। इसको और हम ऐसे चेक करेंगे। देखिए इसमें दो वाइंडिंग होता है, एक रनिंग का एक स्टार्टिंग का। तो जो रेड वाला वायर है दोनों, ये दोनों रनिंग का है। और इसमें देखेंगे कि ये बता रहा है या नहीं बता रहा है। देखिए इसमें कंटिन्यूटी बिल्कुल भी नहीं बता रहा है। इसका मतलब जो इसका रनिंग वाला कॉइल है उसमें कहीं ना कहीं दिक्कत है, जिस वजह से जो है ये नहीं बता रहा है, या तो ये खराब हो गया होगा। देखिए और स्टार्टिंग वाला कॉइल सही है और अर्थिंग वगैरह बॉडी में नहीं है, बस इसका जो रनिंग का कॉइल है ये सही नहीं है, इस वजह से मोटर नहीं चल रहा है। तो इसमें क्या करना पड़ेगा कि या तो इसको खोल के देखना पड़ेगा कहीं इसका लीड वगैरह है ये जला होगा, या फिर इसका वाइंडिंग खराब हो गया होगा। तो वैसे मोटर बिल्कुल फ्री हो गया है और इसको हम एक बार ये भी देखेंगे कि इसका जो रनिंग का कॉइल है वो क्यों नहीं दिखा रहा है, और इसको हम बताएंगे इसके अगले पार्ट में, क्योंकि अभी वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो अभी इस वीडियो में हमने आपको ये बताया कि अगर मोटर आपका कूलर का जाम हो जाए तो उसको कैसे फ्री करना है, उसमें क्या क्या समस्याएं हो सकती है। तो इस वाले में बैरिंग खराब था, एक बैरिंग खराब था इसका बैक साइड वाला, और ये हुआ इसलिए था क्योंकि अगर मोटर का कई बार जो पंप होता है, पंप से पानी अगर डायरेक्ट मोटर पे गिरे तो मोटर पे सबसे पहले इसका जो बैरिंग का है बैरिंग खराब करता है, और बैरिंग खराब होने की वजह से इसका जो वाइंडिंग है वो खराब हो जाता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखो, आप बिल्कुल घर पे सही कर सकते हैं। और इसका जो वाइंडिंग का वीडियो है ये नेक्स्ट पार्ट में आ जाएगा, क्योंकि इसके बाद हम इसका वाइंडिंग का एक बार वीडियो अलग से बनाएंगे अभी इसको खोल के। तो वो भी वीडियो जरूर देखिएगा, जिससे आपको पता लग सके कि अगर मोटर में अगर वाइंडिंग खराब हो जाए तो उसको कैसे सही किया जा सकता है। तो दोस्तों अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब और वीडियो को एक लाइक जरूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।